सैम ओपन जीप है क्या वो? हाँ बोला शॉप फिर ना 5 मिनट ये बारिश भी नहीं आती है बारिश पहले हो जाएगा ना एक मीटिंग में ये रहा लॉगेज के पीछे क्यों आज मिट्टी में तेरे को समझ में आएगा कि लॉगेज की क्यों जरूरत चाहिए एक ओपन कार और पोलरिस हो गया ना जैकेट का फर्स्ट झटके में ही उसने पूरा का पूरा मिट्टी अपनी गाड़ी कहाँ है और वो कहाँ है जगह रख पीछे तुम लाग कर उधर पूरा दादा मैं मंगा रहा हूँ सुनील सर एक सेकंड मैं कहाँ है कुछ खेल में लो करने देना यार आगे ले लेते उसको ले लेते अंदर है कहाँ गया वो मैं ले चल चलो आप हाँ भाई दोस्त मेरे भाई कौन है हाँ भाई तिकडे वरती बघ ना वरती चढू अरे हट जाओ ग्रीन गाड़ी बना ले आते भाई सबको पढ़ना फालतू लोग ऊपर जूम कर इसको देखो कहाँ लग पड़ रहे तुम्हारे ओ भाई चले नहीं रे रहमान किधर है यार बारिश आने लगी
भाई दो क्या हो रहा है भाई? बैठ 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 कृष्णा What I have to say about today's event actually, I think you're enjoying a lot. In fact, like we saw you doing lots of stunts. I think I feel like a little boy again, which is fantastic. And this vehicle is insane. And I think, you know, Sam, Subodh, all of them have done a phenomenal job with the event. It's one of the first off-roading events, and the kind of response that we've got is insane. I've got so many people calling me up from all over, whether it's the department, whether there are other friends who want to come here and be a part of it. I think a fantastic experience. स्पोर्ट्स के बारे में क्या कहोगे? यहाँ के लोग not very much aware. Do you call it a very expensive sport actually? क्या? I would say it's a sport, and being involved in any sport is very, very important. Even if you see my Mission Fit India that is going on, for me it's all about sport, it's all about well-being. You know, आजकल बच्चों को इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन इतना हो गया मोबाइल के चक्कर में, खाना भी इंस्टेंट चाहिए, इससे हम बाहर जाते हैं, हम लोगों के साथ इंटरेक्ट करना सीखते हैं rather than be socially awkward in our behavior. So I think kudos to you know, the entire team who's done this, Polaris who's supported and you know, encouraging this sport. You did a first time this kind of ride, or you also did a ride remind your childhood or? नहीं चाइल्डहुड की बात है. मैं बाइक से दूर रहता था क्योंकि बेटा बड़ा हो रहा था, तो आई सेड यू नो वो इम्प्रेशनेबल एज होता है कि अच्छा, क्योंकि बच्चे, मेरा मानना है, कभी भी सुन के नहीं सीखते, देख के सीखते हैं. तो मैंने हमेशा थोड़ा दूर रहा हूँ. मैं हर व्हीकल चलाता ज़रूर हूँ, डबल डेकर बस से लेके ट्रक तक चलाया हूँ एक्शन में, लेकिन ये एक अलग ही एक्सपीरियंस है. यू नो, करजत की द वेदर, द ट्रैक, जिस तरीके से इन बच्चों ने ट्रैक लेआउट किया है. और कहाँ गया मेरा पार्टनर, कहाँ गया? ये है वो जिसने मुझे बिगाड़ दिया और बोले अन्ना चढ़ा दो, तो पत्थर पे भी चढ़ रहा हूँ. अभी ये सोच रहा हूँ दीवार चढ़ सके कि नहीं. Absolutely. I think, but the vehicle is also like that. You can't attempt this in any other vehicle naturally. It's the power of the Polaris that allows you to do that and ensures you guaranteed safety. So it was fun. And then how much are you going to promote also? Because I think you know you enjoyed a lot. Absolutely. I think I'm a very much a part of the team, and if I've come in, it's not just as the face, but someone who's involved in it. Want to make sure that these kind of tracks are available for the youth, not to race, but to enjoy. You have to maneuver those tracks. You have to understand the track. You have to understand everything. And I think nothing better than this. अन्ना ऐसा लगता है कि अभी जैसे you enjoyed it, you would like, you know, maybe your family, your friends, उनको आगे आप encourage करो कि ये sports में हम मिलकर we'll enjoy actually. Absolutely, I think हर एक को वो जैसे कि मैं कहता हूँ कीड़ा होता ही है कि यार कुछ अलग करे, और ये genuinely अलग है. मैं prepared नहीं था actually from a point of view of racing, क्योंकि अपनी jeans और t-shirt में आया था और सुबोध ने धकेल दिया और suddenly I was prepared. तो I think अगली बार जब आऊँगा shorts और west में आऊँगा, बॉडी दिखाने के लिए नहीं, लेकिन to enjoy the mud. बॉलीवुड से कोई एक ऐसा नाम जिसके साथ इस एडवेंचर को आप बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे करते हुए, ऐसा कोई नाम है आपका कोई फ्रेंड? I think संजय दत्त, सलमान खान उनमें से हैं जिनको आउटडोर्स बहुत पसंद है, और सलमान ATV के लिए आई थिंक हर जगह वैसे भी करजत वर्जत में घूमते रहते हैं, तो काफ़ी लोग हैं. अजय है. आई थिंक एक्शन हीरोज़ जो हैं उनको इसका मज़ा बहुत आएगा. अन्ना एक टाइम था जब आप लोग भी बाइक लेके निकलते थे ना, लेकिन फॉर अ लॉन्ग टाइम था, पर तो अगर लगता है कि तो आपका मतलब है टाइम खत्म हो गया? नहीं खत्म नहीं होगा, मतलब कम हो गया. मैं आप लोग थोड़ा एक्टिविटी शायद कम हो गई. एक्टिविटी कम होगी क्योंकि मोबाइल फ़ोन्स इतने आ गए, कहीं चलाओगे तो कोई शूट करके बोल देगा कि इररिस्पॉन्सिबल है. कोई ये नहीं देखता कि हम भी इंसान हैं, हम भी आम आदमी की तरह है, हर चीज़ को एंजॉय करना चाहते हैं, लेकिन नज़रिया बदल गया. इसलिए हमको ये कैमरास तो अभी बहुत ही एज अ मैटर ऑफ फैक्ट हमारे लिए अच्छा हो गया. इन कैमरों से घबराहट होती है. संजू देखिए आपने, क्या कहोगे संजू के बारे में? आई थिंक एक्स्ट्राऑर्डिनरी फिल्म. रणबीर, परेश जी, मनीषा,
your I mean, I think the entire Vicky, outstanding. I think one of the finest actors this industry has, between Ranbir and Vicky. And वही मैं आहान से कह रहा था कि अगर टैलेंट देखना है तो देख लो and see what you're going to be not pitted against, but what you have to compete with. Healthy competition मानूंगा मैं. और आहान को पहले देखते ही बाहर निकलती ही मैंने कहा go and see two of the finest actors in the country in one frame. अभिनेत्री सोनाली बिंद्रे के साथ आपने बहुत सी फिल्में की जी. जस्ट सुनने में आया कि उन्हें कैंसर के बाद I think very, very sad, and strength, power, love, recovery, Sonali के लिए I think husband के लिए उतना ही बेटे के लिए I think the entire family needs that strength. और ये एक ऐसी बीमारी है जहाँ I think अगर आप strong रहोगे और family का साथ रहेगा तो हम इससे निकल भी सकते हैं. वैसे ही इरफान भाई is fighting this and fighting it beautifully, and I pray to God कि वो इन तकलीफ़ों से दोनों इन तकलीफ़ों से दूर हो. Last question regarding the sport, like what's your message to the viewers? Like यहीं कि बच्चों को बाहर निकल के स्पोर्ट में इन्वॉल्व होना चाहिए. ऑफ रोडिंग हो, साइकिलिंग हो, फुटबॉल हो, क्रिकेट हो, कहीं ना कहीं एक आउटडोर स्पोर्ट्स खास करके बच्चों को पेरेंट्स शुड ट्राई टू एनकरेज देम. और ना ही सिर्फ करिकुलम क्योंकि नहीं तो कंप्यूटर तक रह जाते हैं. हम हमेशा कहते हैं कि हम बच्चे सामान नहीं है जो हम उसे मोल्ड कर सकते हैं. बच्चे वो हमारे ही छोटा सा एक हिस्सा है जिसे हमें अनफोल्ड करना चाहिए. आपको जो करना है बेटा जाके करो. तो यू हैव टू एनकरेज पीपल टू गेट आउट, एंजॉय द एटमॉस्फेयर, एंजॉय द प्लेस, एंड बी रियल men and women. Thank you. thank you, all the best.